अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे। एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगी। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर तो आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक और कमेंट करना ना भूलिएगा। जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह पाक जज़ाए खैर अता फ़रमाए। तो आज यहाँ खड़ा था मैं अपनी बिल्डिंग पे, रूम के सामने बिल्कुल। तो कुछ कंस्ट्रक्शन हो रही थी यहाँ पे। मैंने सोचा इसी की वीडियो बना देते हैं। ये कुछ टाइम पहले कंस्ट्रक्शन कंपनी यहाँ रोड तोड़ फोड़ करके यहाँ से उन्होंने कुछ सेवरेज डालनी थी, लाइन वगैरह वो चेंज करनी थी, तो वो करके वापस चली गए। उन्होंने रोड को थोड़ा सा काटा हुआ था, उसकी वजह से रोड यहाँ बम्पी हो गई थी थोड़ी। रोड बम्पी होने की वजह से यहाँ पे थोड़ा सा खड्डा सा बन गया था, जिसकी वजह से यहाँ पे यानी हर दिन कोई ना कोई एक्सीडेंट लाजमी होता था। तो ये हज के दौरान स्टार्ट हुआ था यहाँ पे काम, और अभी काफ़ी टाइम हो चुका है हज को भी माशाल्लाह। तो ऐसे ही पड़ा हुआ था, और इस दौरान 15 से 20 एक्सीडेंट यहाँ पे हुए हैं। यानी आगे से जो गाड़ी आती है वो जब उसको पता चलता है कि यहाँ पे कोई खड्डा सड्डा पड़ा हुआ है, वो वहाँ अपनी गाड़ी बचाने के चक्कर में ब्रेक लगाता है, और पिछली गाड़ी वाले को ज़ाहिर सी बात है कोई थोड़ा मुसलसल बंदा एक्टिव भी नहीं होता, ध्यान इधर उधर हो जाता है तो वहाँ पता ना चले अगर तो एक्सीडेंट हो जाता है। पिछली गाड़ी हिट कर दी थी अगली को। फिर यहाँ पे जब तक यहाँ नजम यानी इंश्योरेंस कंपनी वाले ना आए तब तक वो गाड़ी वहीं पे खड़ी रहती है जहाँ पे एक्सीडेंट हुआ होता है। अगर आप अपनी गाड़ी को हिलाएंगे तो इंश्योरेंस वाले ठीक से आपको डील नहीं करेंगे, क्योंकि ये यहाँ का कानून है कि जहाँ आपकी गाड़ी हिट होती है, जिस कंडीशन में आपकी गाड़ी होगी आपने उसी कंडीशन में गाड़ी को खड़े रहने देना है, चाहे वो रोड के बिल्कुल दरमियान में हो या साइड पे हो। जिस जगह भी आपकी गाड़ी हिट होगी, जिस कंडीशन में होगी, आपने उसको वहीं पे छोड़ देना है। उसके बाद आप कॉल करते हैं इंश्योरेंस कंपनी वाले को, अगर आपकी इंश्योरेंस है, नहीं है तो भी करते हैं क्योंकि किसी एक की तो होती है इंश्योरेंस। उसके बाद वो आएंगे तो उन्होंने अपने सारा जो मामलात हैं वो क्लियर करके उसके बाद उन्होंने आपको गाड़ियाँ साइड पे करवानी है। हाँ, अगर इस दौरान कोई ट्रैफिक वार्डन आ जाता है वो भी आपकी हेल्प कर सकता है, इस तरह के वो पिक्चर्स वगैरह लेके गाड़ियों की। और अगर गाड़ियों का यहाँ पे रवानी मुतासर हो रही है तो वो आपकी गाड़ियों की पिक्चर लेके वो आपको साइड पे करवा देगा। और जब वो दूसरा इंश्योरेंस कंपनी वाले आएंगे तो इंश्योरेंस कंपनी वालों को आप प्रूफ दे सकेंगे कि ट्रैफिक वार्डन ने हमें साइड पे किया है। मकसद कहने का ये है कि यहाँ का निज़ाम इस तरह का है, कानून इस तरह का है कि लाकानूनियत नहीं है। अभी यहाँ मेरे यहाँ खड़े होते मेरे नज़रों के सामने ये सारी कंस्ट्रक्शन हुई है विद इन 1 आवर। 1 घंटे के अंदर अंदर इन्होंने सारा काम कंप्लीट किया है। ट्रैफिक मुतासर नहीं हुई, वन साइड कर दी उन्होंने। अभी दूसरी साइड पे जो ट्रैफिक है वो उधर नहीं किया इन्होंने, एक लाइन में ट्रैफिक को डाइवर्ट कर दिया। डाइवर्ट करने के बाद जो जगह मुतासर थी उसको उन्होंने वहाँ पे लुक वगैरह डाल के तो उस पर अपना वर्किंग उन्होंने जारी रखी, और 1 घंटे के अंदर अंदर इन्होंने रोड को कंप्लीट करके दोबारा से वहाँ से ट्रैफिक भी बहाल कर दी। आगे आप देखेंगे यहाँ पे वो भी वीडियो आगे नज़र आएगी आपको। रोड बन गई है और ट्रैफिक वहाँ से बिल्कुल रवां है। यानी कि ऐसे नहीं छोड़ दिया कि बस सूखेगी तो उसके बाद यहाँ से जैसे पाकिस्तान में या कोई दूसरे कंट्रीज़ में होता है कि लुक वगैरह डाल के लुक डालने के बाद वहाँ से रोड बंद कर देते हैं कि कुछ टाइम के लिए सूखने देते हैं उसको, यानी पत्थर वगैरह रखे होते हैं, रोड ब्लॉक की होती है। तो यहाँ पे बस उन्होंने सिंपल लुक वगैरह डाली है, रोलर अपना किरदार अदा कर रहा है, बाकी लेबर भी लगी हुई है, हर बंदा अपना अपना काम कर रहा है। उन्होंने वो कंप्लीट करके वहाँ से तो ट्रैफिक को डाइवर्ट कर दिया, दोबारा से अपनी उसी लाइन में बहाल कर दिया। तो ये मेन रोड है, यहाँ हरम शरीफ की तरफ भी जाता है, और दूसरी साइड पे जो ये सामने बिल्कुल जो है ये पानी का है। यहाँ पे जो पानी सप्लाई होता है वो यहाँ से गाड़ियाँ लेके जाती हैं, सामने से जो बिल्डिंग आपको नज़र आ रही थी पीछे।
और मेरी दाएं तरफ यहाँ से अलकाकिया सब्ज़ी मंडी है, सब्ज़ी और फ्रूट मंडी जो यहाँ पे, और बाकी जो इशे खुर्दनोश हैं सारी यहाँ से जाती हैं। 1 मिनट की मुसाफत है यहाँ से। और बाएं तरफ अगर जाएं तो गाड़ियों की वर्कशॉप्स वगैरह हैं, तकरीबन 10 किलोमीटर दूर है यहाँ से। अभी ये देखें यहाँ से गाड़ी तो अगली वीडियो में यानी थोड़ी देर के बाद, कुछ सेकंड के बाद यहाँ से ये रवां हो जाएगी। रोड बिल्कुल बन गया है, आपके देखते देखते रोड बना है, और यहाँ से गाड़ियाँ भी चलने लग जाएंगी। ये देखें जनाब। बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। अल्लाह पाक हम सब का हामी व नसर, अल्लाह पाक सबको सलामत रखें, अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।